तो आज की वीडियो होने वाली है द डिवीजन रिसेजन से रिलेटेड। जो नो साउंड वाला बग्स आया है ना, तब से गेम खेलने मज़ा ही नहीं आ रहा है। बट आपको मैं साउंड फिक्स करके दे सकता हूँ अगर मेरे स्टेप्स को फॉलो करोगे तो। सबसे पहले तो आपको जो फर्स्ट में स्टोरी लाइन आता है उसे स्किप करके मल्टीप्लेयर मोड अनलॉक करना पड़ेगा। तो आप लोग नहीं किए हो तो जल्दी से कर लो। लाइव करके दिखा रहा हूँ आपको, वीडियो स्किप नहीं किया है मैंने कहीं पे भी। अभी तक किसी ने यूट्यूब में नहीं बताया है। तो चलो हम लोग गेम में आ गए, तो आपको कैसे करना है वो बताते हैं। सबसे पहले फ्री माइक में क्लिक करना है, फिर आपको वापस फिर से म्यूट कर देना है। स्पीकर कंट्रोल को भी म्यूट कर देना है, फिर आपका गेम में साउंड आ जाएगा। देख लेना, मेरा तो आ गया है। बट अगर आपका नहीं आया होगा तो कमेंट कर देना। चलिए अब मैं गेम खेलने जाता हूँ। मेरा तो साउंड आ गया, आप भी ट्राई करके देखो। हाँ, और सर चैनल सब्सक्राइब करके जाना भाई, कृपया सपोर्ट कर देना। न्यू चैनल बनाया है, ऐसी वीडियो रहेगी।